सुवर्ण भद्र वर्ण तेज स्वीतीर्थंकर श्री पार्श्वनाथ जी का भद्र दर्शन कर मन में पूज कर मानव जीवन गन्प्त चतुर्दश गुण स्थान कर प्रभु ने योग किया समश्रेणी में गमन कर लोक में वास किया तन परमाणु कपूरवत केवल शेष नख के यामयतन रचा विशेष मुकुटानल से तन भस्म किया पावन भस्मी का सबने निज के मस्तक पर जय जय मंगल गान हुआ मङ्गलगानसवे तीर्थङ्कर प्रभुव बन्धन से मुक्त हुए इसी कोट से कोटि कोटि मुनि सिद्ध स्वपद पामूत हुए जल गंधाक्षत पुष्प सुचरुले दीप धूप फल धरू चल के पर्वत पर निज स्वरूपकामण तत्वों का सम्यक निर्णय कर सम्यक् दर्शन ग्रहण करो नाचगा अति हर्ष पूजन नाचा अति हर्षा पूजन हरे चन समिद करु ॐी समितशिखर सिद्धक्षेत्रे सुवर्णभद्रकुटस्थ श्रीपार्शनाजनेन्द्रादि बयासि करोड् चौरासि लाक् पैतालिस् हसो बालिस्मुनि सिद्धपदप्राप्तेभ्यो भावार्ग्यं निर्वपामि ते स्वाहा